हाय गाइज। टुडे आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में जिससे आप अपने स्कूल के घंटियों को ऑटोमेट कर सकते हैं। इसके लिए हम गूगल प्ले स्टोर पे जाते हैं। ये रहा, इसमें टाइप करते हैं स्कूल बेल। ठीक है, इस तरह का ये ऑटोमेटिक स्कूल बेल हम ओपन कर लेते हैं और यहाँ से आप इस ऑटोमेटिक स्कूल बेल को इंस्टॉल कर सकते हैं अपने फ़ोन में। देखिए मैंने यहाँ पे कर लिया है। अब ये ओपन दिख रहा है। अब इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे ओपन दिख जाएगा। ओपन पे जब आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपके स्क्रीन पे ऑटोमेटिक स्कूल बेल इंस्टॉल हो गया है। ठीक है, एक डिफ़ॉल्ट टाइम इसमें सिलेक्टेड आता है और आप सेलेक्ट करना चाहें तो ये ग्रीन कलर के प्लस का आइकन है, इसके ऊपर क्लिक कर सकते हैं। तो जितने टाइम आप अपने स्कूल में बेल बजाना चाहते हैं उतने टाइम अपना बेल क्रिएट कर लीजिए। ठीक है, अगर आपको कोई बेल हटानी है, कोई रिंग हटानी है तो ये रेड कलर का क्रॉस बटन दबाइए, इससे ये बेल हट जाएगा। ठीक है, अब आप उसका टाइम सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से टाइम आवर्स, मिनट और सेकंड है, जो भी टाइम देना चाहें आप। जैसे कि 10 बजे स्कूल ओपन होता है तो 10 सेलेक्ट कर दिया हमने और यहाँ पे 0 सेलेक्ट कर देंगे तो फिर क्या है, ठीक 10 बजे रिंग बजेगा। ठीक है, और उसी तरह करके सारे टाइम आप सेलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे स्कूल का कौन सा बेल बजाना है वो भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ मैं सिर्फ स्कूल बेल सेलेक्ट कर रखा है। ठीक है, और अभी मैं एक बेल बजा के टेस्ट करता हूँ। जैसे अभी 19:34 हो रहा है तो मैं 19:35 पे एक बेल सेट करता हूँ। बेल सेट करके आपको दिखाता हूँ। ठीक है, अब सेव कर दिया है। सेव पे क्लिक करने से सेव हो गया है। अभी देखिए ये ज़्यादा टाइम लेना था, 39। ठीक है, देखिए 19:35 पे हमने बेल सेट किया, बेल नंबर 2, और वेट करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, बेल बज रही है। ठीक है, इस तरह से बेल बज गई। तो इस तरह से आप अपने स्कूल के शेड्यूल के अकॉर्डिंगली उतने टाइम्स बेल शेड्यूल कर सकते हो। और ये एक पुराने किसी भी फ़ोन में इंस्टॉल करके एक स्पीकर से कनेक्ट करके रख दीजिए। तो ये इस तरह से आप अपने स्कूल को फुल्ली ऑटोमेटिक स्कूल बेल बना के यूज कर सकते हैं। थैंक यू गाइज।